एक दिन आने वाला है, इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, जब जमीन मरेगी। इज़ा समाउन फतरत, आसमानों पे मौत का राज। इज़ा शम्सु कुव्विरत, ये चमकता सूरज मरेगा। वन्शक़्क़ल क़मर, चमकता आफ़ताब मरेगा। वइज़न नुजूम इन्कदरत, सितारों पे मौत आएगी। जमीन आसमान पर मौत का राज होगा और मलकुल मौत जैसा आज मसरूफ है कभी ना होगा। जमीन पे मौत ने झाड़ू फेरा, पहले आसमान के फरिश्ते खत्म, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातों आसमान के फरिश्ते खत्म। फिर मेरे अल्लाह की आवाज आएगी, कौन बाकी है?